Good morning, students. The name of our first chapter of English reader, A Bell for the Cat. तो ये कहानी चूहे और बिल्ली के बारे में है, जिसको फेबल्स बोलते हैं। फेबल्स वो होती है जिसमें एनिमल्स आदमी की तरह बात करते हैं। तो ईसोप्स ने लिखी है। तो नाउ लेट्स स्टार्ट। हियर यू विल रीड अनदर ऑफ एसोप्स फेबल्स। आप ईसोप्स की दूसरी कहानी पढ़ोगे। इट इज़ अबाउट ए कैट। यह कैट के बारे में है। दिस कैट वॉज गिविंग द माइस ए बिग प्रॉब्लम। ये बिल्ली चूहों को बहुत बड़ी प्रॉब्लम दे रही थी। इट वॉज कैचिंग एंड ईटिंग मैनी ऑफ द माइस डेली। यह बहुत सारे चूहों को डेली पकड़ती और खा जाती। वेरी सैडली, बहुत उदासी से, द पुअर माइस वुड से, बेचारे चूहे बोलते, वट कैन वी डू, हम क्या कर सकते हैं। दे वर ऑल वेरी सैड एंड अनहैप्पी, वे सब के सब बहुत ही उदास और नाखुश थे। वन डे वन ऑफ द ओल्डर माइस कॉल्ड ए मीटिंग। एक सबसे बड़े चूहे ने एक मीटिंग बुलाई। ही सैड, वी मस्ट फाइंड सम वे टू सोल्व आवर प्रॉब्लम। हमें एक तरीका सुझाना चाहिए प्रॉब्लम को सोल्व करने का। हाउ कैन वी कीप दैट हंग्री कैट फ्रॉम कैचिंग एनी मोर ऑफ अस। हमें किस तरीके से उस भूखी बिल्ली को हमें खुद से पकड़ने से बचाना चाहिए। ईच वन इन द मीटिंग टॉक्ड एंड टॉक्ड एंड टॉक्ड। उसमें से उस मीटिंग में से हर एक चूहा बात करता रहा। नन कुड थिंक ऑफ एनी गुड वे टू सोल्व द प्रॉब्लम। कोई भी अच्छा तरीका नहीं खोज सका प्रॉब्लम को सोल्व करने का। एट लास्ट ए लिटिल माउस स्टूड अप। लास्ट में एक छोटा चूहा खड़ा हो गया। आई नो वट टू डू, ही सेड। मुझे पता है क्या करना है, उसने कहा। आज के लिए सिर्फ इतना ही। थैंक्स।